أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين قاسم الجبار المبين ولاة الملوك رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمي سيدنا المعيد بشيرنا المشدد نبينا المجدد المصطفى الأمجد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعليهم لبيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم ولبس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد سيما بقية الله في الأراضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعافر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرغبية والجود التقرية والنقابة الناقبية والحيبة الأسكرية لقائم بالأحد اللهم صل على محمد وآل محمد سب ساتھ مل کے رام زمانہ کی سلامتی کی دعا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کر حجت ابن الحسن صلوات کا علیہم وعلا حبار فی حاضر ساتھ وفی کل ساتھ وليام وحافظام وقائدام وناصرام وذريام وعينام حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ثقلت في السماوات والأرض لا تعطيهم إلا بغتة حاضرين مجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته میری عزیز مائیں اور بہنیں سورہ اعراف کی آیت نمبر 187 187 نمبر کی آیت کو میں نے سلام کلام قرار دیا ہے. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے ثقلت فی السماوات والارض یعنی قیامت کا دن جو ہے زمین آسمان پر رہنے والے ملائکہ جنات انسان جتنی بھی اللہ کی مخلوقات ہے تمام مخلوقات کے لیے بہت ہی سنگین ہے بہت ہی بھاری ہے. یہ وہ قیامت کا دن ہے جو اس طرح سے اچانک آئے گا کہ آسمان اور زمین کے رہنے والے تمام لوگوں کے لیے ثقلت یعنی بہت بھاری ہے. میری عزیز مائیں بہنیں آیت اللہ دستگیر شیرازی نے بھی قیامت کے بارے میں کافی بحث کی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ شیخ عباس قمی نے جو کتاب منازل الآخرہ لکھی ہے اس میں انہوں نے بیان کیا ہے کہ قیامت کے دن کی وحشت یا شدت اتنی زیادہ ہے کہ ایک دن حضرت جبرائیل جو ہے وہ حضرت عیسیٰ کے پاس جب آئے ہیں یہ روایت جو ہے کتب راوندی نے امام صادق سے بیان کی ہے کہ جب حضرت عیسیٰ کے پاس جبرائیل آئے تو حضرت عیسیٰ نے جبرائیل سے ایک سوال پوچھا تھا کہ جبرائیل بتاؤ قیامت کب آئے گی. جیسے قیامت کا نام سنا تو جبرائیل جو ہے وہ کانپنے لگے حتیٰ کہ چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا اور جبرائیل بے ہوش ہو گئے. کچھ دیر کے بعد جب جبرائیل ہوش میں آئے تو حضرت عیسیٰ نے پوچھا کہ جبرائیل تم کیوں بے ہوش ہو گئے مجھے بتاؤ قیامت کب آئے گی. تو جبرائیل نے جواب دیا تھا کہ یا نبی اللہ سائل بھی مسئول کی طرح سے ہے یا آپ نے سوال پوچھا مجھ سے لیکن مجھے خود کو نہیں پتا یہ صرف اور صرف پروردگار عالم جانتا ہے کہ قیامت کب آئے گی. لیکن اگر عزیزو سوچیے یہ روایت بتا رہی ہے کہ جبرائیل جیسا معصوم ملک اگر قیامت کا سوال سن کے بے ہوش ہو جائے
थोड़ी देर के बाद जब होश में आए तो यही कयामत की शिद्दत, इनका रंग मुतगैर हो जाए। अजीज़ो, असल में इस कयामत की वहशत या कयामत का डर न सिर्फ ये कि खुदा ने कुरान में कहा है कि सकोलत फिस समावात वल अर्ज़, ये आसमान वालों पर भारी है, ज़मीन वालों पर भारी है, बल्कि ये जो कयामत का दिन है इतना सख्त होगा, कयामत के दिन की हौलनाकी इतनी ज़्यादा होगी, इतना संगीन और भारी होगा ये दिन कि जिसके बारे में शेख जलील अली बिन इब्राहिम कुम्मी है, उन्होंने पूरी कुरान की तफसीर लिखी है। ये बयान करते छठे इमाम की रिवायत के एक दिन अल्लाह के रसूल के पास जिब्राइल आए। जब अल्लाह के रसूल के पास जिब्राइल बैठे थे और अचानक जिब्राइल ने एक मलक को आते हुए देखा जो आसमान से एक पैर मशरिक में था, एक पैर मगरिब में था, उनके पर जो है वो हवाओं में लहरा रहे थे, और जैसे जिब्राइल ने इस फरिश्ते को आते हुए देखा चेहरे का रंग मुतगैर हो गया। जिब्राइल जो है वो रसालत माप के पीछे चले गए, रसालत माप की पुश्त की जानिब, यानी रसूल के पीछे छुपने लगे। और जब जिब्राइल रसूल के पीछे छुपने लगे तो आने वाले उस मलक ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, मैं अल्लाह की तरफ से एक सवाल लेके आया हूँ। खुदा ने पूछा है, आया आपको रिसालत के साथ साथ बादशाहत चाहिए या रिसालत के साथ साथ आपको बंदगी चाहिए? कौन सा सवाल पूछा? अल्लाह ने मुझसे ये पूछने के लिए भेजा है कि मैं आपसे पूछूं कि या रसूल अल्लाह, आपको रिसालत के साथ बादशाहत चाहिए या रिसालत के साथ बंदगी चाहिए, अब्दियत चाहिए? अल्लाह के रसूल ने कहा, मुझे रिसालत के साथ साथ अब्दियत चाहिए, मुझे बादशाहत नहीं चाहिए। और ये फरिश्ता जब चला गया, अल्लाह के रसूल ने जिब्राइल की तरफ देखा तो चेहरे का रंग जो उड़ा हुआ था, बेहोश होने के करीब थे, मुतगैर हो गया था, अभी कुछ देर पहले इस फरिश्ते को देखा और हालत इतनी बुरी हो गई कि अब जैसे ही रसूल ने जवाब दिया तो वो मलक जाने लगा। जब ये मलक जाने लगा तो कैसे, एक पैर पहले आसमान पे रखता है तो दूसरा पैर दूसरे आसमान पे, फिर इसके बाद तीसरे आसमान पे, यानी जैसे जैसे बुलंदी की तरफ जाता है ये छोटा छोटा होता जाता है। और ये फरिश्ता जब चला गया तो अल्लाह के रसूल ने पूछा, जिब्राइल तुम्हारी हालत इतनी गैर क्यों हो गई, तुम्हारा रंग उड़ गया, तुम्हारा चेहरे का रंग मुतगैर हो गया, तुम इतने डर गए, मुझे लगा तुम बेहोश हो जाओगे। जिब्राइल कहते, या रसूल अल्लाह, आप जानते हैं फरिश्ता कौन था? रसूल अल्लाह तो जानते ही थे ना, लेकिन हमें और आपको बताने के लिए। जिब्राइल कहते कि या रसूल अल्लाह, ये इसराफील था, जैसे इसको मैंने आते हुए देखा मुझे डर लगा कि कहीं ऐसा नहीं ये सूर फूकने के लिए आया है और कयामत का दिन कहीं ना आ गया हो। यानी आप सोचे, कयामत का दिन अगर एक मलक के लिए इतना भारी है तो हमारे और आपके लिए कितना भारी होगा। अब सबसे पहला सवाल ये है कि देखिए, कयामत आएगी कब? कयामत, अगर हम सवाल पूछे कि कयामत कब आएगी, तो कयामत से पहले रूनुमा होने वाली निशानियाँ, शेख अब्बास कुम्मी ने इसी के साथ साथ कई उलमा ने अपनी किताबों में इस पर बहस की है, पूरी रिवायत बयान की है, लेकिन हम और आप जिस गुफ्तगू को इंशाल्लाह आज तो तमहीदी मजलिस से, मैं सिर्फ अपनी मौजू का तमहीद बयान करूंगी और कल से इंशाल्लाह मौजू में शुरू करूंगी। कौन से मौजू पे गुफ्तगू करेंगे? तो सकोलत फिस समावात वल अर्ज़, वो कयामत का दिन जो आसमान और ज़मीन वालों पर बहुत भारी होगा। तो कयामत आएगी कब? देखिए, अगर कोई हमसे कहे ना कि जलजला आने वाला है, या अगर कहें कि फला कोई हादसा पेश आने वाला है, हम फौरन पूछे कि बताओ कौन सी तारीख को, क्यों पूछते? तैयारी कर सके। अगर जलजला उस दिन आने वाला है तो हम तैयारी करें। अब कयामत कब आएगी तो अगर पता चले तो हम उसकी तैयारी करें। तो सबसे पहला सवाल, कयामत कब आएगी? तो अल्लामा मजलिसी ने किताब बिहारुल अनवार वॉल्यूम नंबर 13, 13 नंबर का जो वॉल्यूम है ना, उसमें डिटेल के साथ गुफ्तगू की है, कयामत से पहले कुछ निशानियाँ जाहिर होगी, जब तक वो निशानियाँ जाहिर नहीं होगी कयामत नहीं आएगी। और वो कौन कौन सी निशानियाँ है? खुरूज दज्जाल, खुरूज सुफियानी, दाबतुल अर्ज का जाहिर होना, जहूर इमाम ज़माना और रजअत इमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम, ये पांच निशानियाँ जब जाहिर होगी बाद में कयामत का दिन आएगा, इससे पहले कयामत नहीं आएगी। इंशाल्लाह उन निशानियों पर हम रोज़ाना एक एक निशानी पर गुफ्तगू करेंगे कि आया वो कौन कौन सी निशानियाँ हैं जो कयामत से पहले जाहिर होगी। और मजलिस को मैंने दो हिस्सों में तकसीम किया है। दूसरे हिस्से में सूरह नबा की आयत नंबर 18, यौम युनफखु फिस्सूर फतअतून अफवाजा, जब सूर फूका जाएगा ये लोग गिरो दर गिरो अल्लाह की बारगाह में आएंगे। अब ये गिरो दर गिरो कैसे आएंगे? तो दो रिवायतें हैं। एक रिवायत माज बिन जबल ने जो रिसालत माब से बयान की, रिसालत माब ने जो माज बिन जबल के सवाल का जवाब दिया। दूसरी रिवायत छठे इमाम की, कि उस दिन के लिए हम तैयारी क्या करें, अगर कयामत का दिन ये निशानियां जाहिर होगी आने वाला, तो उस दिन के लिए हमें तैयारी कैसे करनी चाहिए?
तो मजलिस के दूसरे हिस्से में तैयारी के लिए हम गुफ्तगु करेंगे। क्या तैयारी करनी चाहिए? छठे इमाम से जब सवाल पूछा, मौला बताइए कयामत के दिन लोग कैसे कब्रों से उठाए जाएंगे, इमाम ने कहा वो नौ कैटेगरी के लोग होंगे, नौ ग्रुप होंगे, कब्रों से उठेंगे और अपने परवरदिगार की बारगाह में जाएंगे। कैसे जाएंगे? अलग अलग किस्म का अजाब, कुछ लोग चींटियों की शक्ल में होंगे, कुछ लोगों को सर पे पहाड़ के बराबर, ये पूरी रिवायत इमाम ने जो नाइन कैटेगरीज बयान की उस पर हम रोज़ाना एक एक चीज़ पर गुफ्तगू करेंगे। और कयामत की सख्ती से बचने के लिए 10 अमल बताए शेख अब्बास कुमी ने मनाज़िलुल आखिरा में, रोज़ाना एक एक अमल पे हम गुफ्तगू करेंगे। अगर कयामत की सख्ती से बचना चाहते हैं हमें आपको क्या करना चाहिए और तैयारी कैसे करनी चाहिए। अजीज़ो, आज सिर्फ मैंने अपनी मजलिस की तमहीद या अपना मौजू आपकी खिदमत में बयान किया। कयामत के दिन की शिद्दत इतनी ज़्यादा, देखिए मकतब में जब हम छोटे से थे ना, जब बच्चों को मकतब में पढ़ाया जाता है उस वक्त तो शायद हमने रट लिया था, लेकिन आज अगर उसकी कैफियत समझे ना, 50,000 साल का एक दिन होगा, सूरज सवा नेजे पर आएगा, ज़मीन लोहे की तरह से गर्म होगी। अजीज़ो, एक लम्हे के लिए सोचे हम, आज सूरज इतना दूर है, रात को कहते एसी के बगैर नींद नहीं आती, अगर लाइट चली जाए तो पंखे के बगैर सो नहीं पाते। आप सोचिए कयामत के दिन की शिद्दत और वहशत कितनी ज़्यादा होगी। इसीलिए परवरदिगार आलम जो है वो कुरान में भी सूरह इन्फितार कुरान मजीद 82 नंबर का सूरह, 82 नंबर का सूरह, आयत नंबर 17, 18 और 19 में खुदा कहता है कि वमा अदराका मा यौमुद्दीन, तुम क्या जानो कयामत का दिन क्या है। शायद बात को वजन देने के लिए, बात को साबित करने के लिए एक ही सवाल को फिर से रिपीट किया गया, तुम वमा अदराका यौमुद्दीन, उसी आयत को तुम क्या जानो फिर कयामत का दिन क्या है। और एक हल्का सा इशारा कयामत के दिन का आयत नंबर 19 में, यौम ला तमलिकु नफ्सुल लिनफ्सिन शैया वल अम्रु यौमइज़िल्लिल्लाह, ये दिन इतना सख्त होगा कि एक नफ्स को दूसरे नफ्स के बारे में कोई इख्तियार नहीं दिया जाएगा। वल अम्रु यौमइज़िल्लिल्लाह, तमाम अम्र जो है वो अल्लाह के हाथ में होंगे। दुनिया में कभी औलाद माँ बाप की तरफ से फैसला कर लेती है, माँ बाप अपने बच्चों की तरफ से फैसला कर लेते हैं, कयामत के दिन इख्तियार किसी को नहीं दिया जाएगा। वल अम्रु यौमइज़िल्लिल्लाह, तमाम अम्र अल्लाह के बारगाह में होंगे, किसी को एक नफ्स को दूसरे नफ्स के बारे में कोई इख्तियार नहीं दिया जाएगा। अजीज़ो, मैदान महशर की शिद्दत इतनी ज़्यादा कि खुदा हम सबको मस्जिद कूफा की ज़ियारत नसीब करे। अगर मस्जिद कूफा जाए तो देखिए वो मेहराब, जहाँ पे जाके हमें कहा जाता है ना, कितने नबियों के मुसल्ले मस्जिद कूफा में, एक जगह पे जाके कहा जाता है कि यहाँ पे मुनाजात अमीरुल मोमिनीन, वो मेहराब जहाँ पे इब्ने मुल्जिम ने मौला के सर पे ज़रबत मारी थी, मेहराब में जाके वो मुनाजात जो पढ़ते हैं ना, मुनाजात अमीरुल मोमिनीन, ये नहीं कि सिर्फ वहीं पे पढ़ते, शबे ज़रबत को पढ़ते, शबे अयादत को पढ़ते, यानी शबे शहादत को, यानी 19, 20 और 21 जो मुनाजात पढ़ते ना, मुनाजात अमीरुल मोमिनीन, यही तो है मौला या मौला अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुक अल अमान यौम ला यनफउ मालुम वल बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम। इमाम अली कैसे दुआ मांगते, माबूद मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ, मौला या मौला मैं सवाल करता हूँ मुझे पनाह दे दे, किस चीज़ से पनाह, जिस दिन ला यनफउ मालुम वल बनून, न माल काम आएगा ना औलाद काम आएगी, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, सिर्फ पाक दिल लेके जो इंसान जाएगा ना वो काम आएगा। फिर इमाम क्या कहते हैं, मौला या मौला अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल अमान यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबती व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिन्हुम यौमइज़िन शानुन युग्नी। इमाम कहते माबूद उस दिन से पना, जिस दिन भाई भाई से दूर भागेगा इंसान, माँ बाप से दूर भागेगा, न बीवी बीवी से दूर भागेगा, औलाद से, यानी इस दिन की शिद्दत इतनी ज़्यादा कि अबू दर्दा कहते हैं, जब मैंने मेहराब में मौला को ऐसे मुनाजात करते हुए देखा ना, मैंने महसूस किया कि गोया मौला को सांप ने डस लिया हो और मौला के जिस्म से रूह निकल गई। और फिर अबू दर्दा जाते शहजादी के घर के दरवाजे पे, दरवाज़ा खटखटा के कहते बीवी मुझे लगता है मौला के जिस्म से रूह निकल गई। मौला शहजादी ने क्या कहा, कहा अबू दर्दा शायद ये पहली रात है तुमने अली को देखा है। क्यों? अली की तो हर रात में मुनाजात करते हुए यही हालत है। आप सोचिए जिसके सदके में कायनात खलक हुई, हारिस हमदानी से इमाम ने कहा था ना, ए हारिस हमदानी हर मरने वाला मुझे 3 मौके पर देखेगा, मैं पुले सिरात पर खड़ा हो जाऊंगा, जन्नत से कहूंगा ये मेरा इसे ले ले, यानी कसीमुल जन्नत वन्नार, जो जन्नत और जहन्नम का तकसीम करने वाला मौला। अजीज़ो सोचिए अगर इस दिन को याद करके वो इतना रोए तो हमें और आपको
उस दिन के लिए कैसे गिरिया करना चाहिए। और ये मैशर का दिन जिसकी इतनी ज़्यादा शिद्दत है, तो उस दिन के लिए हमें और आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए। मेरी अजीज़ माय बहने, इंशाल्लाह कल से इस दो मौजू पर हम और आप गुफ्तगू करेंगे। मजलिस के पहले हिस्से में सूरह आराफ की आयत नंबर 187 के कयामत का दिन बहुत भारी है, तो आया कयामत कब आएगी, और अगर आने वाली है तो उस दिन के लिए तैयारी कैसे करेंगे। यौम युनफखु फिस्सूर फतातून अफवाजा, गिरोह दर गिरोह इंसान कैसे कब्रों से निकाले जाएंगे। मेरी अजीज़ माय बहने, ये वो कयामत का दिन है कि जिस दिन की शिद्दत इतनी ज़्यादा कि जिब्राइल जैसा मासूम मलक अगर डर के मारे रसूलल्लाह के पीछे छुप जाए, वो मासूम मलक के जिसमें गुनाहों की फिक्र नहीं है, तो हमें और आपको उस दिन के लिए कैसे तैयारी करनी चाहिए। मेरी अजीज़ माय बहने, आइए जब कयामत के दिन की तैयारी की बात आएगी तो यकीनन वो करबला वाले जिन्होंने इतना बड़ा एहसान किया हमारे ऊपर कि उस दिन की तैयारी के लिए हमें और आपको ऐसे तैयार किया कि आज इतनी गर्मी के सूरज सवा नेजे पर आएगा तो कितनी गर्मी होगी, आज सूरज इतना दूर, लेकिन फिर भी गर्मी के ज़माने में जब एसी चालू करके सोए, पंखे के नीचे सोए, शायद नमाज सुबह के लिए अव्वल वक्त न उठ पाए, या नमाज सुबह अगर चली जाए तो चौथे इमाम की वो रिवायत कि मेरी फूफी ज़ैनब ने ऊँट की पुश्त पे भी कभी नाफिला नमाजों को कज़ा नहीं किया। यानी ये दीन की कुर्बानियाँ, ये बीबी की कुर्बानियाँ, मौला हुसैन की कुर्बानी दीन को बचाने के लिए दी गई थी। और मेरी अजीज़ माय बहने, मसाइब की तरफ जाने से पहले सिर्फ एक ही सवाल मैं आपसे पूछूंगी कि आज मुहर्रम का चाँद, आज सफ़र का चाँद जो हमने पिछली रात को देखा, आज सफ़र की पहली तारीख, लेकिन अजीज़ो ये सफ़र का चाँद बीबियों ने उस मौके पर देखा जब शाम में काफिला दाखिल हुआ। और एक ही सवाल मैं आपसे पूछूंगी, जब चाँद को देखा ज़ैनब कुबरा ने, अजीज़ो यकीनन बीबी को याद आ गया कि आज भाई का 20वां है। दुनिया में किसी एक का 20वां होता है तो कैसे मनाया जाता है, बड़ी शानो शौकत से किसी एक मरहूम का 20वां मनाया जाता है, आज एक का नहीं 72 का 20वां है। और सबसे बड़ा दर्द इस चीज़ का है कि ज़ैनब ने जब सफ़र के चांद को देखा ना, तो मुहर्रम का चांद याद आया। ऐ सफ़र के चांद, इससे पहले जो चांद ज़ैनब ने सफ़र में देखा था ना, फातिमा का भरा हुआ घर आबाद था, हाय भरा हुआ घर उजड़ गया। आज एक का नहीं 72 का 20वां, दुनिया में उस शान के साथ 20वां मनाया जाता है। लेकिन अजीज़ो रिश्तेदार कब्र पे भी जाते हैं ना, ज़ैनब कुबरा के सामने भाई का कटा हुआ सर है, नौ के नैजा पर बुलंद है, अभी सरों को नहीं दफनाया गया, सिर्फ लाशों को 3 दिन के बाद करबला में दफनाया गया। आप सोचिए, ये कटे हुए सर जो नैजे पर बुलंद थे ना, ज़ैनब कुबरा ने जब भाई का कटा हुआ सर देखा और सफ़र के चांद को देखा, कहा ऐ सफ़र के चांद, तू आसमान पे आया है लेकिन हाय फातिमा का चांद गुरूब कर गया। भैया मुझे माफ़ करना, तेरा 20वां आ गया, बहन वतन में होती तो बड़ी शान से तेरा 20वां मनाती, हाय भैया बहन मजबूर है। और रोने वाली माए बहने, सबसे बड़ा दर्द इस चीज का है, जिगर फटता इस बात पे है कि सरों को देखती थी लेकिन बीवियों को रोने की इजाजत नहीं थी। आयतुल्ला महदी माजंदरानी अपनी किताब माली सिप्तैन में लिखते हैं कि ये पहली सफर को काफिला जो है वो शाम में दाखिल हुआ। कैसे दाखिल हुआ, शाम के दरवाजे पर मौला का सर लटकाया गया, 8 घंटे तक कटा हुआ सर शाम के दरवाजे पर लटका रहा। बीवियों को सर देख के रोने की इजाजत नहीं थी, अगर कोई बीवी सर को देख के रोती थी, हाय बीवी कुलसूम, 8 घंटे तक भाई का कटा हुआ सर देखा दमिश्क के दरवाजे पर। जैसे ही सर को देखा ना, बीवी कुलसूम ने मदीने का रुख करके कहा, ना ना तेरी पुश्त का सवार सर कटा हुआ इस तरह से लटकाया गया है कि बीवी की आंख में आंसू के कतरे आ गए। जैसे ये देखा ना, एक मतलब शिमर आगे बढ़ा, बीबी के चेहरे पर इतनी जोर से ताजियाना मारा कि हाय उम्मे कुलसूम
उनका चेहरा जख्मी हो गया और खून जारी हो गया। रोने वाली माए बहने मैं क्या बताऊं, चांद से चेहरे कटे हुए सर नेजों पर बुलंद थे और बीवियों को रोने की इजाजत नहीं थी। एक मिसाल दे के अगर आप मसाइब को समझ गए ना तो बहुत रोइएगा। खुदा न करे दुनिया में कोई माँ अपनी औलाद से जुदा हो जाए। अजीजो बड़ा सख्त इम्तिहान है, औलाद का दाग इंसान को मार डालता है। लेकिन अजीजो माँ अगर जिद करे ना फिर भी बार बार बच्चे की मैयत पे नहीं जाने दिया जाता। हाँ ये कैसे जालिम थे, रबाब के सामने अली असगर का सर नेजे पर बुलंद था, रबाब तड़पती होगी ना, हाय मेरे लाल कासी कुछ देर को अगर तेरा सर मेरी गोद में लेने की इजाजत मिल जाती, ए मेरे लाल अली असगर, ए मेरे लाल माँ तड़प रही है, हाथ पसे गर्दन बंधे हुए हैं, औलाद के सरों को गोद में लेने की इजाजत नहीं है, बीवियों को रोने की इजाजत नहीं है। रोने वाली माए बहने इस चांद को जब परवाने देखा ना, हाय चांद सा कासिम याद आ गया, मेरे लाल तेरा बीसवा आ गया, बेवा माँ अगर वतन में होती तो बड़ी धूम से तेरा बीसवा मनाती, ए मेरे लाल कासिम माँ मजबूर है और इस सफर के चांद पे जैसे ही नजर लैला की पड़ी होगी ना 18 साल वाला याद आया होगा, हाय मेरे अली अकबर का बीसवा आ गया, ए मेरे लाल अली अकबर वतन में होती तो तेरा बड़ी शान से बीसवा मनाती, ए मेरे लाल माँ भी परदेश में है, माँ मजबूर है, नेजे पर तेरा सर बुलंद है। रोने वाली माए मेरा चटा इमाम कहता है अबू बसीर मसाइब में कभी गुद गुद के न रोना, बाबा से बुलंद रोना, ऐसे रोना जैसे कोई बूढ़ी माँ जवान बेटे की मैयत में रोती है। अजीज आज एक का नहीं 72 का बीसवा है और कोई उन माओं से पूछे, ये काफिला 11 मुहर्रम को चला था ना, पहले कूफा में पहुंचा, इब्ने ज़ियाद के दरबार में ले जाया गया और फिर इसके बाद इब्ने ज़ियाद ने कैद में डाल दिया। लहूफ में सैयद इब्ने ताऊस कहते ऐसा कैद खाना था जिसमें बहुत अंधेरा था, इतना तंगो तारीक कैद खाना था कि कूफे वालों को जब भी चाहे कैदियों का तमाशा देखने की इजाजत थी, लेकिन दरबान को इजाजत नहीं थी कि कैद खाने के दरवाजे से ताला खोला जाए। रोने वाली माए बहने एक मुद्दत के बाद कुछ दिनों के बाद कैदियों को कूफे से शाम की तरफ लेके चले, हाय कटे हुए सर नेजों पर और बीवियां ऊंट की पुश्त पर जो बेकजावा ऊंट थे, शाम की जानिब काफिला चला। और यही शाम है ना, रोने वाली माए बहने खुदा सबको शाम की जियारत नसीब करे। वो शाम जो जियारत करके आए ना उन्होंने मुझे बताया, आपा शाम में 2 कैद खाने हैं, एक उम्मी कैद खाना जिसमें सब कैदी को साथ में रखा गया था, एक खुसूसी कैद खाना जो अकेली सकीना का कैद खाना था। ये कैसा कैद खाना, रोते जाइए दुआएं करते जाइए, मौला गरीबों के पास कोई असबाब नहीं नासिबों के अलावा, जल्द से जल्द शाम की जियारत नसीब हो। वो जो खुसूसी कैद खाना था ना किसके लिए था, सकीना के लिए था, 7 दरवाजों वाला कैद खाना, एक दरवाजा खुलता था इतना अंधेरा। मेरे चौथे इमाम को ये काम सौंपा गया था, बच्ची तड़प के कहती है भैया यजीद से कहो मुझे अकेले कैद खाने में न कैद करे, तन्हाई मुझे मार डालेगी। अभी तो 4 साल बच्चे माँ की गोद में सोने के आदि होते हैं ना, अरे यजीद खुदा लानत करे बच्ची की खता क्या है जो अकेले जिंदान में कैद कर रहा। अजीजों दूसरा दरवाजा खुला, तीसरा दरवाजा, जब 7वां दरवाजा खुला ना बच्ची ने भाई के पैरों को पकड़ के कहा भैया मुझे तन्हा छोड़ के न जाना, तन्हाई मुझे मार डालेगी, भैया न जी पाओगी। और बच्ची की खता क्या थी, पैरों से लिपट गई। मेरा चौथा इमाम कहता बहन मैं कहता था ना न रोया कर, ये रोने की सजा थी, बच्ची बाबा को रो भी नहीं सकती थी। बहन मैं कहता था ना न रोया कर, यजीद तुझे रोने नहीं देगा। एक मर्तबा पैरों को पकड़ के कहती भैया मुझे छोड़ के मत जाना, मैं तन्हा न जी पाओगी।
अजीज़ दिल पे हाथ रख के बताना, दुनिया का कौन भाई ऐसा जो बहन को इस हाल में छोड़ के, बहन पैरों से लिपटी हुई सज्जाद बहन को पैरों से जुदा करना चाहते हैं, अभी बहन को मनाना चाहते हैं कि पुश्त पे इतनी जोर से कोड़े मारे गए, हाय कैदी, हाथों में हथकड़ी, पैरों में बेड़ी, गले में खारदार टोक, मेरा कैदी इमाम तड़पने लगा, रोने वाली माँ मेरी मिली शाम, कि जिस शाम में ऐसी मुसीबतें थी क्यों ना रोए सज्जाद, अश्याम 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 कह के रोते थे, हाय वो शाम का बाजार, हाय वो शाम का दरबार, हाय वो शाम का जिंदार, जिसमें बहन ने तड़प तड़प के दम तोड़ दिया। व अबीहा व बालहा व बनीहा व सिर المستودعي فيها بعدد ما احاط به العلم, परवरदिगारा तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का, करबला के तमाम मजालिम का इंतकाम लेने, खुसूसन टूटी हुई जन्नतुल बकी को मकबरे में तब्दील करने, अपनी आखिरी हुज्जत के ज़हूर में ताजील फरमा। माबूद तुझे वास्ता उस शाम के कैद खाने का, रोने वाली माए रहने, बस चंद जुमले मसाइब के, आज के दिन काफिला शाम में वारिद हुआ, शाम में दाखिल हुआ, बड़ा अजीब इस्तकबाल था कैदियों का, मकान की छतों पर पत्थर लेके शाम की औरतें आई थी, मकान की छतों पर खौलता हुआ गर्म पानी लेके आई थी, मकान की छतों पर आग के कोयले लेके एक शख्स आया था, सुलगते हुए कोयले बरसाए गए, लेकिन रोने वाली माए बहने जहाँ शाम की औरतें इतनी सख्त दिल थी ना, एक मुनादी ने निदा दी, बागियों की बहने आ रही है। अजीजो, हर माँ की नज़र में औलाद जो है बहुत खूबसूरत होती है, चाहे बच्चा कैसा भी हो, लेकिन अजीजो आज उस माँ को पुरसा देना है कि जिस माँ के बच्चे को शाम की औरतों ने कटे हुए सर को देखा, जो पत्थर मारना चाहती थी ना, हाथों से पत्थर गिर गए, किसका सर देखा, 18 साल वाले करियर जवान का सर जो नेजे पर देखा ना, हाथों से पत्थर गिरे, और शाम की औरतें कहते खुदा करे इस जवान से पहले इसकी माँ मर गई हो। अजीजो, जहाँ पे अली अकबर का सर नेजे पर था ना, पीछे पीछे ऊँट पे उम्मे लैला को बेकजावा ऊँट पे सवार किया गया था, उम्मे लैला ने कहा शाम की औरतों, इस जवान की माँ ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, शाम की औरतें कहती है बीबी इस जवान की जवानी हमसे बर्दाश्त नहीं हो पा रही है, हाय चांद सा चेहरा, 18वां साल, ये खूबसूरत चेहरा जो दुश्मन की नजर में इतना खूबसूरत था, वो लैला की नजर में कैसा खूबसूरत जवान होगा, शाम की औरतें सख्त दिल थी लेकिन अकबर का सर देखा तो हाथों से पत्थर गिरे, खुदा करे जवान से पहले इसकी मां मर गई हो, मुझे नहीं पता लैला ने कटे हुए सर को नेज़े पर कैसे बर्दाश्त किया होगा। ए मेरे लाल अली अकबर, माँ जीती रही, और ए मेरे लाल तेरे कटे हुए सर को नेज़े पर देख रही है, महबूब तुझे वास्ता उम्मे लैला के तड़पने का, परवरदिगारा तुझे वास्ता उन माओं का जिन्होंने नेज़े पे सरों को देखा और तड़प रही थी, रोने की इजाज़त नहीं थी। अजीजों, ये सर कब तक ऐसे रहे, जब कैदियों को रिहाई मिली, लूटा हुआ असबाब वापस आया, कटे हुए सरों को माओ ने देखा, मुझे नहीं पता कितनी मुद्दत माओ ने कैसे सब्र किया होगा, जैसे असगर का सर आया होगा,
रबाब ने उठ के तड़क के गोद में ले लिया होगा मेरे लाल अली असगर, नैजे पर सर देख रही थी, गोद में लेने की इजाजत नहीं थी, रोने की इजाजत नहीं थी। अकबर का सर आया होगा, लैला ने उठ के तड़प के गोद में ले लिया होगा। हाय मेरे लाल अली अकबर, तेरा चांद सा चेहरा जुल्फों में खाक आ चुकी है। मेरे लाल अगर माँ के हाथ आजाद होते, माँ तेरे कटे हुए सर को अपनी गोद में लेती, रोने की इजाजत होती। बस आंख में आंसू है, दुआ कबूल होने का मौका है। माबूद तुझे वास्ता करबला की लुटी हुई गुजरी हुई बीवियों का। परवरदिगारा जितनी माएं इस फर्श-ए-ज़ा पे आके बैठी है अपनी औलाद के लिए दुआएं कर रही है, हर माओं की औलाद के हक में दुआओं को मुस्तजाब फरमा। माबूद तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का। परवरदिगारा हाजरीन मजलिस खुसूसन बानी मजलिस इनकी हर एक दिली जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमा। माबूद मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदके में जो जो परेशान हाल इस फर्श-ए-ज़ा पे आके बैठे हैं, माबूद इस बज़्म-ए-ज़ा से उठने से पहले हमारी तमाम परेशानियों को तू दूर फरमा। मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदके में माबूद कोरोना की इस वबा को नीस्त नाबूद फरमा। बेहक के बीमार मदीना, बेहक के बीमार करबला, जो जो बीमार है खुसूसन जिन बीमारों के इल्तिमा से, तमाम बीमारों को शफाए कामिला और आजिला इनायत फरमा। मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदके में तमाम मरहूमीन की मगफिरत फरमा, उन्हें जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना।